अल्लाह की बनाई ये जानवर जब भी अपना मुंह खोलते हैं तो कितने खतरनाक लगते हैं, जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 3, हमस्टर। ये छोटे और मासूम से दिखने वाले जानवर असल में चूहे नहीं होते, लेकिन जब ये मुंह खोलते हैं तो इनके छोटे छोटे नुकीले दांत किसी भेड़िए से कम नहीं लगते। नंबर 2, डोमेस्टिकेटेड हेजहॉग। ये प्यारा सा कांटेदार जीव देखने में तो क्यूट लगता है, लेकिन इसके नुकीले कांटे खतरनाक होते हैं और जब यह मुंह खोलता है तो इसकी शक्ल और भी डरावनी लगती है। नंबर 1, मेंढक। ये मोटे और क्यूट से दिखते हैं, लेकिन जब मुंह खोलते हैं तो और भी मासूम लगते हैं। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।